नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ एलिमेंट्स वेलनेस कफनेल कफ रिलीफ फॉर्मूला। डायबिटिक पर्सन को खांसी हो, गीली या सूखी खांसी हो या फिर एलर्जिक कफ जिसको टॉन्सिल्स कहते हैं, उसके अंदर ये बहुत अच्छा काम करती है। ना करें दिक्कत बढ़ने का इंतज़ार, जब है आपके पास इसका समाधान। जी हाँ, किसी भी मौसम में कोल्ड कफ होने से आपको जो दिक्कतें होती हैं उसका इलाज है एलिमेंट्स वेलनेस कफनेल, क्योंकि इसके अंदर है तुलसी, वसाका, कुलंचन। उसके बाद हम बात करें, इसके अंदर है यष्टि मधु, पीपली, बनाफसा, कंटकारी, शती, सतपुदीना। इन सबको मिला के बहुत स्पेसिफिक हर्ब्स इसके अंदर डाली गई हैं और बिल्कुल अप्रोप्रिएट मात्रा में डाली गई हैं, जिससे आपको बहुत जल्दी इसमें आराम मिलता है। ये काम कैसे करती है? ये आपके कफ़ को पिघला के बाहर निकाल देती है। देखा जाए तो मार्केट में कफ़ के लिए बहुत सारी सिरप्स अवेलेबल हैं, बट उनके कुछ ड्रॉबैक्स हैं, जिसको अगर मैं बात करूँ वो एंटी हिस्टामाइंस होती हैं। सिर्फ ऊपरी पे काम करती हैं, जड़ के ऊपर काम नहीं करती। क्योंकि उनमें अल्कोहल होता है तो इसलिए उससे नींद आना बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। बच्चों के लिए सूटेबल नहीं होता है क्योंकि उसके अंदर अल्कोहल होता है, तो आप उनको अगर देते हैं तो वो स्कूल नहीं जा पाते, बहुत ज़्यादा लेथार्जिक फील करते हैं। और डायबिटिक पेशेंट के लिए भी वो सूटेबल नहीं होती सारी दवाई, क्योंकि उसके अंदर शुगर बेस होता है। तो अगर हम इसकी बात करें, सबसे मेन फीचर कि इसके अंदर शुगर नहीं है, नो एडेड शुगर, अल्कोहल फ्री है। तो ये किसी भी बच्चे को, 5 साल से ऊपर के बच्चे से लेके 65 ईयर्स की एज तक हम इजीली दे सकते हैं। कमाल का रिज़ल्ट आता है इसका, कैसे भी पुराने से पुरानी खांसी हो उसमें इसमें आराम मिल पाता है। बेनिफिट्स की बात करें, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, एंटी एलर्जिक है, एलर्जी से हुई हुई खांसी पे आराम देता है। आपके गले में अगर कोई इन्फेक्शन है या फिर इरिटेशन होती है, खराश होती है, तो उसको दूर करता है। आपके गले को सूखा नहीं होने देता, हमेशा उसको सही रखता है। कफ़ को पिघला के बाहर निकालता है। अगर हम मार्केट की बात करें, मार्केट में जो कफ़ सिरप मिलती हैं वो आपके गले में ही, आपके अंदर ही उस कफ़ को सुखा देती हैं, जो बार बार जिस भी मौसम में आपको दिक्कत होती है तो वो दोबारा से उभर जाता है। बट ये आपके कफ़ को पिघला के बॉडी से बाहर निकाल देता है, तो हमें ये दिक्कत फेस नहीं होती है और 100% नेचुरल है, सेफ़ है। तो आप ना करें इंतज़ार किसी भी बीमारी को आगे बढ़ने का। आप हर घर तक इस चीज़ को पहुंचाइए, ताकि बेसिक चीज़ों के लिए लोगों को डॉक्टर्स के पास विज़िट ना करना पड़े और खुद ही वो ठीक कर सके अपने आप को। आपने मुझे सुना, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। नमस्कार।